एक सब्सक्राइबर का कमेंट आया है, उनका बजट है 40,000। 40,000 में क्या बेस्ट पीसी सजेस्ट करोगे? 40,000 में मैं यूज करने वाला हूं Ryzen 5 का 5600 का प्रोसेसर है, 6 कोर 12 थ्रेड का प्रोसेसर है। देन B450 का मदरबोर्ड है MSI की तरफ से, 16 GB रैम है, DDR4 किंगस्टन का 3200 मेगाहर्ट्ज का रैम है, 512 GB NVMe क्रूशल की तरफ से Gen 4 एडिशन 5000 Mbps रीड एंड राइट। देन गेमिंग केस विद 4 ARGB फैंस के साथ। देन 650 वाट का 80 प्लस ब्रॉन्ज का पावर सप्लाई है, RX 650 एंटी स्पोर्ट्स की तरफ से 80 प्लस ब्रॉन्ज। देन RX 6600 का ग्राफिक कार्ड है, 8 GB का ASRock ब्रांड का। ये टोटल पीसी मिल जाएगा 40,000 विद ऑल इंक्लूसिव GST का। इसके साथ एक गेमिंग कीबोर्ड, माउस, हेडफोन, स्पीकर, माउस पैड, ये सब आपको फ्री मिल जाएगा।